ऑरेंज कुल्फी, मैंगो कुल्फी, तोतापरी, नीलम परी, केसर आम एवं हाफूस आम। तो कितने दर्जन खाओगे, क्या खाओगे, कितना दर्जन दूं, पहले के पैसे कब दोगे, पहले के पैसे आपने दिए नहीं है, उधारी बहुत बढ़ती जा रही है, उधार दे देना, पहले का बकाया पैसे दे देना, मतलब लगान चुका देना, दान पेटी की तरफ से सूचना दी जा रही है, दान पेटी।